Okay, we will start a lecture on engineering mechanics. So in previous lectures we have seen the problems related with truss. We have solved the problems. Those students who have not referred the problems related with truss, it is requested to please go through the lectures which has been already uploaded. So you have to solve the, or you have to find out the forces in the members of a truss. Okay? So in different members of the truss, whether there is a compression or whether there is a tension in the members, so we have to find out the forces in the members. So in previous lectures, the concept of truss, it has been taken care. Okay? It was a very, very important, that is bit related with the unit number 2. So in this way we have completed unit number 2. Okay, I have also gone through the concept of that is truss, that is M plus C that is equals to 2J, M plus C that is equals to 2J. The concept has already been discussed in previous lectures. Now we will go through, or we will have the unit number 3. We will have the basics regarding all the units. So unit number 3. So unit number 3 deals with the center of gravity and moment of inertia. Okay, so unit number 3 kya hai? Unit number 3 deals with the center of gravity and moment of inertia. So what is actually center of gravity, or what is actually moment of inertia, or how to find out center of gravity? So first, one by one, we will see what is center of gravity. Then after a few lectures, we will see we will switch over to the moment of inertia also. Okay, so what is center of gravity? तो CG I have written here, unit number 3, that is center of gravity. Center of gravity क्या रहता है कि अगर कोई भी एक body है, if that body is, that is, the shape of that is body is unequal shape, ठीक है, कोई भी एक shape की body है, the point at which the whole mass of the body, it is assumed to be concentrated. क्या मतलब है CG का? CG का मतलब ऐसा है, कि the point at which the whole mass of the body is supposed to be concentrated. I have written here definition. The point at which the whole mass of the body is supposed to be concentrated. मतलब ऐसा कुछ body है जो अपने पास available है, और मेरे को design करते वक्त, मेरे पास मतलब analyze और design करते वक्त वो body को ऐसा design करना है कि उसका कोई एक point पे the whole mass is supposed to be concentrated. ठीक है, तो पूरा मास एक पॉइंट पे, कौन से पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेट हो सकता है, तो दैट पॉइंट वी हैव टू आइडेंटिफाई. तो दैट पॉइंट इज नथिंग बट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. दैट पॉइंट इज नथिंग बट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. तो ऐसे ऑल पॉइंट्स, और ऐसे डिफरेंट पॉइंट्स, हर बॉडी में एक ही पॉइंट रहेगा. देर इज ओनली वन पॉइंट वियर द होल मास ऑफ द बॉडी इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. ठीक है, so we have to identify that point. How to identify that point, or how to find out the various distances related with that point, and how to find out the distance of that point. Okay, so this center of gravity, it is to be calculated. Again similar way, somewhat different concept is centroid. Ab centroid kaisa rehta hai ki ab ek point hai, theek hai, इसमें क्या है, अ पॉइंट एट विच द होल मास इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड इज नथिंग बट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. बट व्हाट इज सेंट्रोइड? सेंट्रोइड कैसा है कि अगर ऐसे और बहुत सारे बॉडीज हैं जिसमें क्लब करके उसका क्या हो गया, एरिया बन गया, अब वो सारे एरिया का एक पॉइंट में डिवाइड हो रहा है, दैट पॉइंट इज नथिंग बट द सेंट्रोइड. द पॉइंट एट विच द एरिया इज अज्यूम्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. यहाँ पे वेट इज अज्यूम्ड और मास इज अज्यूम्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. और यहाँ पे सेंट्रोइड में क्या होता है कि डिफरेंट एरियाज का, अगर बहुत सारे एरियाज है उसको क्लब करेंगे, तो अब उसका जो एक पॉइंट डिसाइड होगा पूरे एरिया का, दैट इज नथिंग बट द सेंट्रोइड. ठीक है, द पॉइंट एट विच द एरिया इज अज्यूम्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. तो एक डिफरेंट लेवल में माइनर डिफरेंस इज देयर. सीजी एंड सेंट्रोइड में एक माइनर डिफरेंस है. ठीक है, यहाँ पे होल द पॉइंट एट विच द होल मास इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड रहता है सीजी में, और यहाँ पे द एरिया एट विच द होल द पॉइंट एट विच द एरिया इज अज्यूम टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. ठीक है, अब इसका एग्जाम्पल मेरे पास है. देर आर द इट मे बी एन नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स. ठीक है, एन नंबर्स ऑफ एग्जाम्पल्स, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं. जैसे आपने शिप देखे होंगे, शिप इज द बेस्ट एग्जाम्पल फॉर दिस. आई एम हैविंग दैट शिप डायग्राम हियर अवेलेबल विथ मी. तो शिप इज द बेस्ट एग्जाम्पल. आपने शिप देखे होंगे, शिप कैसा रहता है, इट इज एज गुड एज द डिफरेंट शेप इज देयर. द शेप ऑफ दिस शिप, इट हैज बीन टेकन केयर.
यहाँ पे देखो शिप है, यहाँ पे दो शिप्स है, ठीक है। वेदर इट इज विजिबल, यस इट इज विजिबल, ठीक है। तो ये विजिबल है, तो यहाँ पे देखो शिप है, दो शिप्स है। अब ये शिप कैसा हो रहा है, फ्लोट हो रही है, ठीक है। अब ये बैलेंस करने के लिए, ये फ्लोटिंग शिप को बैलेंस करने के लिए इसका एक पॉइंट डिसाइड करना है जहां पे होल मास इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड। यहाँ पे देखो दो दो एक मतलब टू मेन्स, टू मैन बोलो और या फिर टू बॉयज, दे आर स्टैंडिंग एट द टॉप ऑफ दिस शिप, बट इट इज इम्बैलेंसिंग। ये कैसा हो रहा है, देखो इम्बैलेंस हो रही है, क्योंकि यहाँ पे कहाँ पे खड़े है, सब ऊपर में खड़े है, देयरफॉर अनस्टेबल बोट है। अब इसको स्टेबल में करने के लिए क्या किया, ये दो जो थे, ये दो बॉडीज जो थे, इट हैज बीन केप्ट एट दिस बॉटम पार्ट ऑफ दिस शिप, नीचे की तरफ खड़े हैं, ठीक है। ये दोनों नीचे की तरफ खड़े हैं, जिसके वजह से देखो ये अनफ्लोटिंग था, थोड़ा सा अनइक्वल था ये, मतलब फ्लोटिंग जो था इसका प्रॉपर नहीं था शिप का। अब ये कैसा हो जाएगा, स्टेबल कंडीशंस में आ गया, ठीक है। तो वी हैव ब्रॉट दिस शिप इनटू अ स्टेबल कंडीशंस बाय फाइंडिंग आउट दैट पॉइंट, ठीक है। बैलेंस करने के लिए मैंने क्या किया, उसको सेंटर ऑफ ग्रेविटी मालूम किया। तो इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ हो गया, सेंटर पे आ गया, सेंटर पे आने की वजह से ये बैलेंस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सेंटर ऑफ ग्रेविटी बैलेंस नहीं हो रहा था, क्या हो रहा था कि ये इट इज एज गुड एज मूवमेंट में क्रिएट हो रहा था, जिसकी वजह से द शिप वॉज इन इट वॉज इन अनबैलेंसिंग पोजिशन, ठीक है। बट अब मैंने क्या किया, यहाँ पे इसको बैलेंस करने के लिए क्या किया, यहाँ पे दो जो बॉडीज थे उसको प्रॉपर वे में डिस्ट्रीब्यूट करके अब ये क्या हो गया कि ये शिप बैलेंस कंडीशन में हो गया, स्टेबल कंडीशन में हो गया, नॉर्मल कंडीशन में आ गया, जिसके वजह से वी हैव फाइंड आउट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है। तो शिप वो इज बेस्ट एग्जाम्पल। आप देखेंगे शिप का जो रहता है बॉटम पार्ट में ऐसा डिजाइन होता है कि पूरा जो शिप का मास है वो सेंटर ही डिवाइड, सेंटर पे एक पॉइंट पे ट्रांसफर होके वो वाटर के टॉप मोस्ट सरफेस पे ट्रांसफर होता है, वाटर के टॉप मोस्ट सरफेस पे वो क्या होता है, ट्रांसफर होता है। सो दैट वो ट्रैवलिंग में शिप जो है वो डूबेगा नहीं, ठीक है। इट विल नॉट सिंक, ठीक है, सिंक नहीं होगा, वो डूबेगा नहीं। तो दैट पॉइंट इट इज टू बी लोकेटेड, दैट पॉइंट इट इज टू बी आइडेंटिफाइड, एंड दैट पॉइंट इज नथिंग बट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी। वो पॉइंट को क्या बोलेंगे आप, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है। तो अनस्टेबल को स्टेबल करने के लिए आपने ने डिसाइड किया सेंटर ऑफ ग्रेविटी, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ आ गया, एक सेंटर पे आ गया शिप के, ठीक है। तो ऐसे अनइक्वल अगर शेप्स हैं तो वी हैव टू फाइंड आउट दैट पॉइंट। ऐसा अगर ट्राइंगल होगा या फिर रेक्टेंगल होगा या फिर सर्कल होगा या फिर सेमी सर्कल होगा या फिर क्वार्टर सर्कल होगा या फिर ओवल होगा, ठीक है, ओवल शेप भी हो सकता है, ठीक है। तो जो भी शेप की बॉडीज है अपने पास, उसका वी हैव टू डिसाइड द पॉइंट एट विच होल मास ऑफ द बॉडी इज सपोज्ड टू बी एक्यूमिलेटेड। आपने रॉकर देखे होंगे बच्चों के, ठीक है। तो रॉकर देखे, रॉकर एट द इनिशियल स्टेज व्हेन द चाइल्ड इज एबल टू वॉक, तो जब वो व्हेन द एट द इनिशियल स्टेज, तो वी यूज वॉकर्स, ठीक है। तो वॉकर्स के उसके डिफरेंट लेग्स देखे, वो बैलेंस करते हैं वो लेग्स, ठीक है। सो दैट वाइल मूविंग और वाइल वॉकिंग दैट स्मॉल चाइल्ड वाइल ही इज वॉकिंग दैट वॉकर शुड नॉट बेंड और दैट वॉकर इट शुड बी इन अ स्टेबल पोजिशन। तो उसका एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी मालूम करते हैं, ठीक है। वॉकर का हर बॉडी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी रहता है, सो दैट अगर वहां पे अगर थोड़ा सा भी अगर वेट अप्लाई करूंगा तो वो स्टेबल पोजिशन में रहेगा, वो इधर उधर ढलकेगा नहीं, इधर उधर मूव नहीं होगा और इधर उधर गिरेगा भी नहीं, ठीक है। तो स्किड भी नहीं होगा, है ना। तो दिस वॉकर इज अगेन एन एग्जाम्पल एट इनिशियल स्टेज वाइल द चाइल्ड इज इन वॉकिंग स्टेज। तो दैट वॉकर इज अगेन एन एग्जाम्पल फॉर द सेंटर ऑफ ग्रेविटी। ऐसा बाइसाइकिल देखे होंगे आप या फिर ऐसे डिफरेंट बॉडीज जो रहते हैं, हर एक का सेंटर ऑफ ग्रेविटी रहता है जहां पे अपने को डिजाइन करना पड़ता है। एरोप्लेन्स, देर इज अ सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ एरोप्लेन्स ऑल्सो, ठीक है। एरोप्लेन जो इट इज एज गुड एज अ बॉडी विच इज इन स्पेस और अ बॉडी इज इन एयर। एयर में अगर बॉडी है तो उसका भी पूरा मास देखो एक पॉइंट पे डिस्ट्रीब्यूट होता है, सो दैट बॉडी इज फ्लोटिंग, इट इज फ्लोटिंग और इट इज इन एयर, फ्लोटिंग इन द एयर, ठीक है। तो वो अब एयर में फ्लोट हो रही है तो वो एरोप्लेन्स भी, उसका बॉडी का एरोप्लेन का भी एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी रहेगा, ठीक है। ऐसे हर पॉइंट का एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी रहता है, हर पॉइंट का और हर मतलब हर कंस्ट्रक्शंस का और हर बॉडी का एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी रहता है, ठीक है। तो वी हैव टू आइडेंटिफाई दैट पॉइंट एंड वी हैव टू डिजाइन और वी हैव टू फाइंड आउट द डिस्टेंस विथ एक्स एंड वाई एक्सेस। क्या निकालना है आपको, उसका डिस्टेंस निकालना है एक्स और वाई एक्सेस का, लोकेट करना है कि कहाँ पे होगा और कहाँ पे होगा तो उसका डिस्टेंस क्या रहेगा,
क्योंकि नॉर्मली मेरे को अगर कोई बोलता है कि भाई मतलब उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी ये है, तो मैं कैसा आइडेंटिफाई करूंगा कि व्हाट शुड बी द सेंटर ऑफ ग्रेविटी? तो इट शुड बी आइडेंटिफाइड विद एक्स एंड वाई एक्सिस, ठीक है? तो एक्स एंड वाई एक्सिस से कितनी दूरी पे है, तो मैं जज करूंगा कि इट इज समवॉट 10 सेंटीमीटर फ्रॉम एक्स एक्सिस एंड 20 सेंटीमीटर फ्रॉम वाई एक्सिस, है ना? तो ये आइडेंटिफाई करके मैं बताऊंगा कि दिस सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ दिस बॉडी इज एट दिस पर्टिकुलर डिस्टेंस, एट दिस पर्टिकुलर डिस्टेंस, ठीक है? समझ में आई चीज? तो दिस बूट इज द बेस्ट एग्जांपल. अगेन मेरे पास देखो एक यू हैव सीन इन द अर्ली एजेस देयर इज अ मैन विच इज मूविंग ऑन अ स्ट्रिंग, ठीक है? ये स्ट्रिंग पे क्या हो रहा है, मूव हो रहा है, इट इज बैलेंसिंग ऑन द स्ट्रिंग, ठीक है? तो वाइल बैलेंसिंग ऑन स्ट्रिंग ही इज कीपिंग अ स्टिक इन हिज हैंड एंड इट इज मूविंग इन अ सच ए वे दैट ही शुड नॉट ओवरटर्न इन ऑर्डर टू अवॉइड द ओवरटर्निंग ऑफ दिस मैन वाइल मूविंग ऑन दिस स्ट्रिंग. तो दिस सेंटर ऑफ ग्रेविटी ही इज मेंटेनिंग हिज सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ही इज मेंटेनिंग हिज बैलेंसिंग हिज बॉडी बॉडी इन सच ए वे दैट ही शुड नॉट ओवरटर्न फ्रॉम दिस स्ट्रिंग. स्ट्रिंग से ओवरटर्न नहीं होने के लिए ही शुड नॉट ओवरटर्न ऑन दिस स्ट्रिंग. तो दिस सेंटर ऑफ ग्रेविटी इट इज टेकन केयर एट दिस पॉइंट, ठीक है? तो इट इज सिचुएटेड एट दिस पॉइंट, दिस सेंटर ऑफ ग्रेविटी इट इज केप्ट एट दिस पॉइंट. तो देखें इट इज इन अ डॉटेड पोर्शंस एंड इट इज बैलेंसिंग विद हेल्प ऑफ दिस रॉड इन इट्स हैंड. इट इज अ वुडन रॉड और अ वुडन स्टिक इन इट्स हैंड एंड इट इज मूविंग और इन बैलेंसिंग हिज ओन वेट ऑन अ स्ट्रिंग विद हेल्प ऑफ दिस व्हाइल ही इज मूविंग फ्रॉम वन एंड टू द अनदर एंड, ठीक है? तो ये भी एक एग्जाम्पल है कि इसका बॉडी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या हो गया, नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है? तो ये ऐसा बैलेंस कर रहा है सो दैट इट इज बैलेंसिंग इन अ प्रॉपर वे, ठीक है? तो ऐसा हर बॉडी बैलेंस करने के लिए देयर शुड बी अ सम सेंटर ऑफ ग्रेविटी, देयर शुड बी अ सम सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है? तो ऐसे डिफरेंट शेप्स के आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल सकते हैं, ठीक है? अब मेरे पास देखो सेंटर ऑफ ग्रेविटी अपने पास निकालने का एक कंसेप्ट एक डिफरेंट ये है कि सपोज देयर इज अ मेरे पास यहाँ पे एक स्क्वायर ब्लॉक है, ठीक है? देयर इज अ स्क्वायर ब्लॉक. अब मैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी इसका निकालूंगा तो कैसे निकालूंगा? बहुत सिंपल है. सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ दिस ब्लॉक टू बी कैलकुलेटेड, अभी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है तो मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर दिया. ये वर्टिकल डिस्टेंस था तो वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर दिया. दैट मीन्स सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ दिस ब्लॉक इज एट द सेंटर, ठीक है? क्योंकि ये इवन सरफेस है, इवन इन द सेंस मतलब इसके साइड्स इवन है, ये कुछ अन इवन सरफेस नहीं है, इवन है, इवन शेप है इसका. तो यह देयरफॉर द एक्स एंड वाई एक्सिस क्या हो गया इसका, अगर मैंने इसको पैरेलल एक लाइन ड्रॉ किया और वर्टिकल को एक पैरेलल लाइन ड्रॉ किया तो सेंटर में क्या बन गया इसका, सेंटर एट सेंटर पॉइंट क्या बन गया इसका, सेंटर ऑफ ग्रेविटी. सेम वे में अगर मेरे पास ये ना होते हुए अगर ट्रायंगुलर पोर्शंस है, ठीक है? ये भी एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है. ट्रायंगल देख रहे हैं आप, ये ट्रायंगल्स हैं, ठीक है? अब ट्रायंगल का सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसे निकालूंगा मैं? What should be the center of gravity of this triangle? How to find out the center of the gravity of this triangle? तो ये देखो बहुत ज्यादा मतलब luckily this notches it has been made to identify the center of gravity. Luckily, ठीक है? तो देखो एक notch यहाँ पे center में है, तो मैं center line से यहाँ पे एक line draw कर दूंगा. ये कॉर्नर से ये नॉच पे एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा, ये कॉर्नर से ये नॉच पे एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा. तो ऐसे कितने लाइन ड्रॉ किया मैंने, एक यहां से लेके टॉप तक एक लाइन ड्रॉ किया, एक कॉर्नर से यहां तक एक लाइन ड्रॉ किया, ये कॉर्नर से ये लाइन, ये कॉर्नर तक लाइन ड्रॉ किया. दैट मीन्स मेरा सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या बन गया ट्राइंगल का, एट द सेंटर, एट द सेंटर क्या बन गया, द सेंटर ऑफ ग्रेविटी विल बी एट द सेंटर. मतलब ये सेंटर पे आ गया, ठीक है? दिख रहा है सेंटर पे, तो सेंटर पे सेंटर ऑफ ग्रेविटी इट इज एट द सेंटर, इट इज एट दिस पॉइंट सेंटर, ठीक है? तो ऐसा डिफरेंट शेप का, एक तो मैंने दो एग्जांपल बताया हूँ, रेक्टेंगुलर शेप और दैट इज ट्राइंगुलर शेप, बट देर मे बी एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स इन विच वी हैव टू फाइंड आउट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. क्या निकालना है आपको, सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालना है, ठीक है? अब मैंने वन बाय वन वी विल ड्रॉ द फिगर्स ऑफ द डिफरेंट सेंटर ऑफ ग्रेविटी. सबसे पहला फिगर रेक्टेंगल का सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसा रहेगा और कहां पे रहेगा और उसकी वैल्यू क्या रहेगी, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है? तो मैं पहले रेक्टेंगल लिखूंगा, ओके? फर्स्ट फिगर इज द रेक्टेंगल. आप रेक्टेंगल का फिगर देखो कैसा रहेगा, तो दिस इज द रेक्टेंगुलर फिगर्स, ठीक है? अब इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या रहेगा, अभी बताया था मैंने सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ दिस, आई विल ड्रॉ अ पैरेलल लाइन हियर, I will draw a parallel line here. That means center of gravity, it is CG will be at the center. ठीक है? तो ये center of gravity इसका बन गया. ये rectangular shape बहुत simple shape रहता है. तो rectangular shape का center of gravity कहाँ बन गया? ये
सपोज मेरे पास इसको नाम देने के लिए दिस इज विड्थ ऑफ दिस फिगर एंड दिस हाइट और डेप्थ ऑफ दिस फिगर. हाइट बोलो, डेप्थ बोलो, इट इज वन एंड द सेम. डी बोलो आर या फिर एच बोलो, वी कैन कॉल दिस एज डी ऑल्सो. एंड बी स्टैंड्स फॉर विड्थ. अगर सपोज ये इसका विड्थ यहाँ पे है तो अब एक्स एक्सिस से कितने डिस्टेंस पे उसका सेंट्रोइड है, एक्स एक्सिस से. अगर मेरे पास ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, वर्टिकल एक्स एक्सिस, तो अब बी बाई टू विल बी द सी जी. एक्स डिस्टेंस क्या रहेगा इसका, बी बाई टू. तो सी जी कहां पे आएगा इसका, बी बाय टू. वॉट अबाउट एट द, अगर वाई डिस्टेंस पे अगर देखना है मेरे को तो क्या रहेगा इसका, डी बाय टू. ठीक है, वाई डिस्टेंस पे क्या रहेगा मेरे पास, डी बाई टू और एच बाई टू, वन इन द सेम. दैट मीन्स मेरा सी जी और रेक्टेंगल का अगर मैं एक्स सी बोलता हूं, एक्स एक्स स्टैंड फॉर द एक्स एक्सिस डिस्टेंस और सी स्टैंड फॉर द सी जी. एक्स अगर बोलता हूं, एक्स डिस्टेंस इसका सी जी का बोलता हूं, तो दैट विल बी बी बाय टू. एंड अगर वाई बोलता, वाई डिस्टेंस बोलता हूं सी जी का, सी पॉइंट का, सी जी बोलो या फिर सी बोलो, तो अब क्या रहेगा, डी बाय टू. समझ में आई ये बात. अगर x डिस्टेंस होता है तो b बाई टू, y डिस्टेंस रहता है तो d बाई टू. सिंपल वे. अब इसका एरिया कितना रहेगा, एरिया ऑफ द फिगर भी यूज होता है अपने पास cg निकालने के लिए. एरिया क्या रहेगा रेक्टेंगल का, बेस इंटू हाइट. तो बेस इंटू डेप्थ और हाइट, b इंटू d. वॉट अबाउट द यूनिट फॉर एरिया, मीटर स्क्वायर. मीटर स्क्वायर रहेगा रेक्टेंगल का, मीटर स्क्वायर. ठीक है, तो ऐसे हर फिगर का मेरे को x एक्सिस का डिस्टेंस निकालना है cg का, और y एक्सिस से भी डिस्टेंस निकालना है cg का, cg पॉइंट का. ये पॉइंट का x डिस्टेंस निकाल रहा हूं मैं, ये पॉइंट का x डिस्टेंस निकाल रहा हूं, और यही पॉइंट का y डिस्टेंस निकाल रहा हूं. ठीक है, तो x डिस्टेंस कितना निकला, b बाई टू, और y डिस्टेंस कितना निकला, d बाय टू. और एरिया तो अपन है मैथमेटिक्स में, वी हैव स्टडीड इन द मैथमेटिक्स. ठीक है, तो ऐसा रेक्टेंगल का मैंने cg निकाल लिया x और y एक्सिस से. सपोज नेक्स्ट इज रेक्टेंगल था अभी, सेम इज द केस फॉर ट्राइंगल और रेक्टेंगल. स्क्वायर एरिया स्क्वायर का भी सेम कंसेप्ट रहेगा, बी बाई टू डी बाई टू रहेगा. स्क्वायर भी अगर रहेगा तो बी बाई टू और डी बाई टू रहेगा डिस्टेंस पे. बट एरिया क्या रहेगा स्क्वायर का, व्हाट इज द एरिया फॉर स्क्वायर फॉर दिस. जैसे बी इंटू डी रहता तो बी विल बी इक्वल टू डी, डी विल बी इक्वल टू बी. दैट मीन्स एरिया विल बी बी स्क्वायर और डी स्क्वायर. तो एरिया ऑफ स्क्वायर जो रहेगा, अगर मैं स्क्वायर लिखता हूं तो फिगर सेम रहेगा, बट एरिया क्या बनेगा, एरिया ऑफ स्क्वायर इज बी स्क्वायर और डी स्क्वायर. तो आई विल नॉट राइट डाउन द स्क्वायर. नेक्स्ट इज ट्राइंगल. ठीक है, ट्राइंगल देखो कैसा रहता है. ट्राइंगल का शेप अभी बताया था, तो वो भी शेप हो सकता है जो अभी मैंने बताया था फिगर में, और ये भी एक ट्राइंगल से. दिस इज ऑल्सो ट्राइंगल्स, दिस इज ऑल्सो अ ट्राइंगल, वो भी शेप आएगा, आइसोसेलेस ट्राइंगल और ट्राइंगल आएगा. अब इसका ट्राइंगल का मेरे को सीजी निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, सिंपल, बहुत सिंपल. सीजी निकालने के लिए इससे पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा, जैसा मैंने हॉरिजॉन्टल से ड्रॉ किया था, हॉरिजॉन्टल से भी एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा. ठीक है, तो इसका सीजी क्या बन गया, ये दिस पॉइंट इज द सीजी ऑफ दिस ट्राइंगल्स, ये सेंटर पॉइंट इज द सीजी ऑफ दिस ट्राइंगल. इस ट्राइंगल का सीजी कैसे निकाला मैंने, ये पैरेलल एक ड्रॉ किया थोड़ा डिस्टेंस पे, ज्यादा डिस्टेंस नहीं, ये वर्टिकल था तो वर्टिकल को पैरेलल ड्रॉ किया, जहां पे इंटरसेक्ट हो रहा है दैट पॉइंट इज नथिंग बट द सीजी पॉइंट. ये पॉइंट को मैंने क्या किया, दिस पॉइंट इज नथिंग बट द सीजी पॉइंट. इसको नाम क्या दिया मैंने, सीजी पॉइंट. ओके, हाउ टू फाइंड आउट द सीजी डिस्टेंस विथ एक्स एक्सिस. अब एक्स क्या है मेरे पास, हॉरिजॉन्टल है, वाई क्या है, ये है. अब एक्स एक्सिस का डिस्टेंस सीजी का क्या रहेगा, सपोज अगर मैं इसको नाम देता हूं विथ बी. ठीक है, और इसको हाइट नाम देंगे इंस्टेड ऑफ डी, थोड़ा सा बी और डी में थोड़ा सा वो होता है, तो इंस्टेड ऑफ डी वी विल कॉल दिस एज हाइट एच. तो अब मेरे पास बताओ कि सी जी का डिस्टेंस एक्स एक्सिस में क्या रहेगा, व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ सी जी, एक्स सी जी सी जी. अब देखो कैसे निकालेंगे, ये डिस्टेंस मतलब ये पॉइंट का एक्स डिस्टेंस क्या रहेगा, ये पॉइंट का सेंटर का एक्स डिस्टेंस कितना रहेगा, कैसे निकालेंगे. तो सिंपल वे में मैंने इक्विलिब्रियम कंडीशन में भी बताया था, कम डिस्टेंस को क्या बोलेंगे, वन थर्ड ऑफ विड्थ, और ज्यादा डिस्टेंस को बोलेंगे आप टू थर्ड ऑफ विड्थ.
कम डिस्टेंस को क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे कम डिस्टेंस को, वन थर्ड ऑफ विड्थ, ठीक है, और ज्यादा डिस्टेंस को बोलेंगे टू थर्ड ऑफ विड्थ। वैसा हाइट में देखो, वन थर्ड ऑफ हाइट कम डिस्टेंस को, और ज्यादा डिस्टेंस को क्या बोलेंगे टू थर्ड ऑफ हाइट। समझ में आई चीज, ठीक है। अब मेरे लिए, अब ये समझो एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस का मेरे पास द स्टार्टिंग पॉइंट है एक्स और वाई एक्सिस का, तो इससे एक्स सी कितना रहेगा, एक्स ऑफ सी जी, तो कम डिस्टेंस है, तो वन थर्ड ऑफ, वन थर्ड ऑफ, वन थर्ड ऑफ विड्थ, ठीक है, वन थर्ड ऑफ विड्थ, सिंपल वे। अब वाई सी जी क्या रहेगा, वाई ऑफ सी जी अगेन वन थर्ड ऑफ एच, और एच बाई थ्री बोल दो, वन एंड द सेम, वन थर्ड ऑफ एच। समझ में आ गई सी जी। अब ये ट्राइंगल मेरे पास रिवर्स वे में है, इफ इट इज हैविंग इन अ रिवर्स वे, ठीक है, तो इट इज इन दिस पैटर्न बट इट इज इन रिवर्स स्टेट। अब रिवर्स स्टेट में रहेगा तो उसका सी जी क्या रहेगा, देखो अब मैं रिवर्स में बना रहा हूं ट्राइंगल, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स आर देयर रिलेटेड विद सी जी। अब मेरा ट्राइंगल ऐसा है इन अ रिवर्स वे, ठीक है, और मेरे पास एक्स और वाई एक्सिस यहां पे, यहां से मेरा एक्स और वाई एक्सिस, ठीक है। अब मैं इसको सी जी रोटेट करूंगा तो कैसा करूंगा, जैसा बताया था, हॉरिजॉन्टल से हॉरिजॉन्टल ड्रॉ किया, वर्टिकल से वर्टिकल ड्रॉ किया। अब ये डिस्टेंस क्या बन गया मेरे पास, टोटल अगर मैं बोलता हूँ इसको विड्थ बी डिस्टेंस, ये डिस्टेंस बन गया मेरे पास, दिस डिस्टेंस इज वन थर्ड ऑफ बी एंड दिस डिस्टेंस इज टू थर्ड ऑफ डी, दिस डिस्टेंस इज वन थर्ड ऑफ एच एंड दिस डिस्टेंस इज टू थर्ड ऑफ एच, वेर एज दिस टोटल डिस्टेंस इज एच, दिस टोटल डिस्टेंस इज एच। अब सी जी कहां से निकालना, देखो मेरा सी जी ये एक्स एक्सिस निकाले थे अपने, पहले क्या था एक्स और वाई एक्सिस अज्यूम कर रहे थे, ये स्टार्टिंग पॉइंट, लेफ्ट साइड इज द स्टार्टिंग पॉइंट, अब ये भी लेफ्ट साइड देखो स्टार्टिंग पॉइंट है मेरे पास, ठीक है। तो फ्रॉम दिस स्टार्टिंग पॉइंट, ये सपोज अगर मैं पॉइंट को ओ नाम देता हूं, ओरिजन, ओरिजन इज दिस पॉइंट, ठीक है, ये ओरिजन ओ से वी हैव टू फाइंड आउट द सी जी फॉर दिस फिगर एक्स एंड वाई एक्सिस, ठीक है। तो एक्स सी जी का कितना रहेगा, अब देखो अब नहीं आएगा वन थर्ड ऑफ, अब क्या रहेगा देखो, ओरिजिन से यहां से कितना डिस्टेंस है देखो, क्योंकि शेप रिवर्स हो गया इसका, कितना है इसका, इट इज नाउ टू थर्ड ऑफ विड्थ, तो टू थर्ड ऑफ विड्थ। वेयरएज वाई सी जी क्या रहेगा देखो, वाई एक्सिस अब इसी का ओरिजिन, इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, तो वन थर्ड ऑफ, वन थर्ड ऑफ एच। तो दीज कंसेप्ट आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वी हैव टू लोकेट द सी जी, द पॉइंट एट विच द होल मास ऑफ द बॉडी इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड। उसका निकालने के लिए बहुत सिंपल कंसेप्ट है कि अगर रेक्टेंगुलर शेप रहेगा तो हाउ टू फाइंड आउट सी जी एक्स एंड वाई एक्सिस, उसका कैसे निकालेंगे, ट्राइंगल का एक्स एंड वाई एक्सिस कैसे निकालेंगे, द पॉइंट उसका लोकेट कैसा करेंगे, और नेक्स्ट इसका शेप अगर ऐसा रहा रिवर्स में, ठीक है, ये ऐसा था तो इसका ट्रायंगल उधर चले गया, बट ये पॉइंट से आप निकाल रहे तो ये पॉइंट से डिस्टेंस कितना रहेगा, टू थर्ड ऑफ बी और वन थर्ड ऑफ एच। सेम वे में जैसे जैसा ट्रायंगल मतलब रिवर्स हो जाएगा, ट्रायंगल ये शेप में आ सकता है, राइट साइड में आ सकता है, ऊपर की तरफ आ सकता है, नीचे, बट वो डिस्टेंसेस प्रॉपर वे में वी हैव टू फाइंड आउट विथ एक्स एंड वाई एक्सिस, ठीक है, ओरिजन, ओरिजन से निकालना आपको ये ऑल डिस्टेंसेज टू बी कैलकुलेटेड विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजन, विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजन, जैसे आप ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ग्राफ वी आर टेकिंग, वी आर ड्रॉइंग द ग्राफ विथ रेफरेंस टू द ओरिजन, ओरिजन से निकालते हैं आप, ठीक है। तो इसका पहले ओरिजन आपको पेपर में या फिर क्वेश्चन में गिवन रहेगा, विथ रिस्पेक्ट टू दैट पर्टिकुलर ओरिजन वी हैव टू फाइंड आउट और वी हैव टू पॉइंट आउट द सी जी विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड वाई एक्सिस, ठीक है, उसका पॉइंट का एक्स से कितना डिस्टेंस है, वाई का कितना डिस्टेंस है पर्टिकुलर फिगर का विथ रेफरेंस टू ओरिजन, विथ रेफरेंस टू ओरिजन, आई एम रिपीटिंग विथ रेफरेंस टू ओरिजन, ठीक है, ओरिजन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके पेपर में, ओरिजन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ओरिजन से आपको निकालना है, वी हैव टू कैलकुलेट ऑल द थिंग्स विथ रिस्पेक्ट टू द ओरिजन। थर्ड फिगर इज नथिंग बट द सर्कल, द कॉमन फिगर विच इज यूज्ड इन दिस, ठीक है। अब इसका एरिया क्या रहेगा, एरिया, व्हाट इज द एरिया ऑफ दिस ट्राइंगल, आई एम राइटिंग डाउन द एरिया ऑफ ट्राइंगल,
तो सिंपल एरिया ऑफ ट्राइंगल हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, इसका भी क्या रहेगा एरिया ऑफ ट्राइंगल इज सेम हाफ इंटू बेस इंटू हाइट बिकॉज वी आर यूजिंग द फॉर्मूला फॉर एरियाज ऑल्सो. वी विल सी द कंप्लीट फॉर्मूलाज विच विल बी यूज टू फाइंड आउट द सी जी में एरियाज भी और एक्स एंड वाई इंटरसेप्ट भी निकालना पड़ता है, एक्स एंड वाई एक्सिस का डिस्टेंसेस निकालना है, तो एरिया फॉर्मूला इज ऑल्सो यूज. ठीक है, नाउ सर्कल, अगेन वी हैव टू फाइंड आउट द सी जी फॉर दिस सर्कल, सर्कल का भी सी जी निकालना है. हाउ टू फाइंड आउट द सर्कल सी जी, तो सर्कल सी जी इट इज टू बी कैलकुलेटेड, यस देर इज अ कॉइन, यस. तो सी जी कैसे निकालेंगे, देखो सर्कल का यस. तो अगेन सी जी वी हैव टू डिवाइड दिस फिगर इंटू टू. अब ये सी जी बहुत सिंपल रहता है, इफ इट इज अ कंप्लीट सर्कल तो इसको डिवाइड कर दो फोर पार्ट्स में, तो दैट पॉइंट इज नथिंग बट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. ठीक है, फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिए. अब ये पॉइंट क्या रहेगा, दिस पॉइंट इज नथिंग बट द सी जी पॉइंट. अब ये पॉइंट क्या रहेगा, दिस पॉइंट इज नथिंग बट द सी जी. अब कंप्लीट इज द डायमीटर्स, डी इज द डायमीटर्स, और हाफ क्या रहेगा इसका, हाफ इज नथिंग बट द रेडियस. तो दिस पॉइंट डिस्टेंस, दिस डिस्टेंस फ्रॉम दिस पॉइंट इज नथिंग बट द रेडियस. ये क्या रहेगा, देखो इसका डिस्टेंस यहां से यहां तक कितना रहेगा, डिस्टेंस रेडियस. ठीक है, ये डिस्टेंस कितना है इसका, दिस इज नथिंग बट द रेडियस, रेडियस आर. वेर एज अगर समझो मेरे पास अगर ये पॉइंट एक्स और वाई एक्सिस यहां से ड्रॉ होता है, ठीक है, यहां से भी ड्रॉ होता है या फिर जैसे भी ड्रॉ होता है, ठीक है, तो वाई एक्सिस में भी और एक्स एक्सिस में भी इसका सीजी क्या रहेगा, इट इज एक्स सी और वाई सी दोनों भी क्या रहेगा इसके, दैट इज द रेडियस और आर, और वी कैन कॉल दिस एज डायरेक्टली एज रेडियस, वी कैन कॉल दिस एज रेडियस. What about area of this figure, area of this circle, pi r square, simple, area of this circle is pi r square. But as CG for this figure is, अगर x और y axis दोनों भी लेते हैं तो r ही रहेगा, y axis का भी r रहेगा. अगर मेरा समझो इसका origin यहाँ से पास हो रहा है सेंटर पे, this part is origin, origin अगर समझ मैं यहाँ पे assume कर रहा हूँ इसका origin, x और y axis का origin, तो x distance क्या रहेगा r, xc, और y भी क्या रहेगा, y भी is again this distance as this distance as r, this distance as r, this distance as r, simple. ठीक है, तो सर्कल के लिए एरिया पाई आर स्क्वायर, सी जी इज रेडियस. सेम वे सेमी सर्कल, ठीक है, सेम इन सेम कंसेप्ट देर विल बी अ सेमी सर्कल ऑल्सो. तो आई एम यूजिंग द सेपरेट पेज फॉर दिस. तो सीरियल नंबर थ्री वॉज अप टू सीरियल नंबर थ्री वी हैव कंप्लीटेड. Next is serial number 4. Serial number 4. Yes, serial number 4. Serial number 4 is semicircle. Serial number 4 is semicircle. Serial number 4 क्या है? Semicircle. अब semicircle का भी shape कैसा रहेगा? It is in this, somewhat in this shape, yes. कैसा है semicircle? In this shape. अब सी जी निकालते वक्त semicircle का कैसे निकालेंगे आप? इससे parallel एक draw कर दो, okay? और इसको half में divide कर दो, हो गया ये सी जी. This point is nothing but, this point is nothing but सी जी point. क्या किया मैंने? Horizontal से parallel एक draw किया और ये circle को, semicircle को दो parts में डिवाइड कर दिया, तो ये पॉइंट क्या बन गया, सी जी बन गया. अब ये सी जी का डिस्टेंस, अगर ये मेरे पास ओरिजिन है, सपोज दिस इज ओरिजिन पॉइंट, ये पॉइंट ओरिजिन है मेरे पास, ठीक है. अब ओरिजिन से सी जी का डिस्टेंस कितना निकालेंगे, हाउ टू फाइंड आउट द डिस्टेंस फॉर विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजिन, ठीक है, टू फाइंड आउट द डिस्टेंस ऑफ विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजिन. तो अब ओरिजिन निकालने के लिए क्या करेंगे, अगेन ये डिस्टेंसेस मालूम करना है. दिस टोटल इज डायमीटर्स, this total is dia, ठीक है, ये distance कितना रहेगा, देखो इसका radius, half is radius. What about this along y axis distance, तो this distance is important, ठीक है, तो this distance is
इम्पॉर्टेंट अलॉन्ग वाई एक्सिस डिस्टेंस इज इम्पॉर्टेंट, ठीक है। तो ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वाई एक्सिस का। तो दिस डिस्टेंस इज 4r अपॉन 3π, इट इज 4r अपॉन 3π, दिस इज 4r अपॉन 4r अपॉन 3π, ठीक है। तो अलॉन्ग वाई एक्सिस द डिस्टेंस इज 4r अपॉन 3π, दैट मीन्स अगर मैं लिखते वक्त दिखूंगा एक्स सी फॉर दिस सेमी सर्कल, तो कितना रहेगा, देखो एक्स डिस्टेंस फॉर दिस सेमी सर्कल, सी जी का एक्स डिस्टेंस क्या है, आर है, सिंपल वे में आर है। बट वाई सी क्या रहेगा, अभी बताया मैंने वाई सी दिखा था रेड पेन से, वाई सी इज 4r अपॉन 3π। यू हैव टू राइट डाउन दिस फॉर्मूला इन सेपरेट पेपर और यू हैव टू रिकॉल दिस वाइल सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो सॉरी ये विजिबल थोड़ा सा नहीं है शायद से, तो टेक दिस, यस यस इट इज विजिबल, यस नाउ इट इज विजिबल। तो एक्स सी इज आर एंड वाई सी इज 4r अपॉन 3π, तो वाई सी क्या बन जाएगा, 4r अपॉन 3π, दैट मीन्स दिस वाई डिस्टेंस इज 4r अपॉन 3π वेयर एज एक्स डिस्टेंस इज आर, ठीक है। तो ऐसे इसका एक्स सी क्या बन गया, रेडियस, और वाई सी क्या बन गया, 4r अपॉन 3π। व्हाट अबाउट द एरिया फॉर दिस सेमी सर्कल, पाई आर स्क्वायर तो नॉर्मल एरिया ऑफ द सर्कल रहता है सेमी सर्कल, तो ये आधा है तो डिवाइडेड बाय 2, तो एरिया ऑफ दिस सेमी सर्कल इज पाई आर स्क्वायर बाय 2, तो इट विल बी पाई आर स्क्वायर बाय टू, ओके। तो इन दिस वे वी हैव फाइंड आउट द डिस्टेंसेस। नेक्स्ट इज फिफ्थ इज अगेन इंपॉर्टेंट, वॉट इज क्वार्टर सर्कल, क्वार्टर सर्कल, क्वार्टर सर्कल, ठीक है। तो फिफ्थ फिगर इज अगेन इंपॉर्टेंट, दैट इज क्वार्टर सर्कल। तो क्वार्टर सर्कल अगेन इट इज इन विच शेप इट इज लोकेटेड, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब मेरे पास क्वार्टर सर्कल देखो कैसा है, ये एक हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है इसके पास, ये है, अब ये क्वार्टर सर्कल ऐसा है, ठीक है, क्वार्टर सर्कल। अब इसका सी जी फाइंड आउट करने का है, तो आई विल ड्रॉ हॉरिजॉन्टल यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, वर्टिकल को पैरेलल वर्टिकल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो इन दिस वे दिस क्वार्टर सर्कल इज मेड। अब सेम वे में दिस 4r, ये दिस टोटल डिस्टेंस इज क्या रहेगा, जैसे ये क्वार्टर सर्कल अगर ये आधा देखेंगे तो आधा क्या रहता है अपने पास, रेडियस रहता है। तो दिस कंप्लीट डिस्टेंस इज r, दिस कंप्लीट इज r, वेदर इट इज अलॉन्ग x एक्सिस और वेदर इट इज अलॉन्ग y एक्सिस, बोथ आर r, ठीक है। रेडियस r इज स्टैंड्स फॉर रेडियस, r स्टैंड्स फॉर रेडियस।